कहाँ थे आप? तब से आपकी कॉल का वेट कर रही हूँ। आप कुछ बोलते क्यों नहीं? अच्छा, मैं ही बोलती हूँ। हमें अलग हुए 6 महीने हो चुके हैं और मैंने डेट करना भी शुरू कर दिया है। क्या आपने डेट करना शुरू किया? किया ना। बहुत डेट किया मैंने। अभी पिछले हफ्ते में मिसेस शर्मा को डेट करके आया था और एक बूढ़ी आंटी हैं, 2 गली छोड़ के रहती हैं, 2 साल बड़ी है मुझसे, उनके साथ भी मैं कॉफी पे गया था और अभी 2 हफ्ते बाद तो मैं फिर से जाने वाला हूँ डेट पे। आपको तो झूठ बोलना भी नहीं आता। डैड ये क्या कर रहे हैं आप रात को? अरे प्लीज वो सो बेटा, जाइए। मैं तुम्हारी माँ से बात कर रहा था।